हेलो व्यूवर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ सब ठीक ठाक ही होंगे। तो आप सब लोगों को मेरी तरफ से अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों, यकीनन गाना गाने का शौक़ तो हर किसी का होगा और हर कोई गाता भी होगा। और अगर उस गाने में आपको साउंड शामिल कर दिया जाए, यकीनन ओरिजिनल साउंड जो अपने गाने का होता है, अगर वो शामिल कर दिया जाए तो क्या ही मज़ा है, आपका मज़ा दुबाला हो जाएगा। तो इसके लिए आज हम आपके लिए एक ऐसी वीडियो लाए हैं, ऐसी एप्लीकेशन लाए हैं जिससे आप अपने सॉन्ग में, अपने गाने में साउंड सिस्टम लगा सकते हैं और आपकी आवाज़ भी बहुत प्यारी निकलेगी। तो ये जानने के लिए आपको ये वीडियो मुकम्मल देखनी पड़ेगी। तो दोस्तों, प्लीज़ आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही लगे घंटी के बटन को दबा दें ताकि आने वाली तमाम नोटिफिकेशन आप तक बर वक्त पहुँचती रहें। तो दोस्तों, आइए आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो सिंपली आपने क्या करना है दोस्तों, सबसे पहले प्ले स्टोर में जाना है। प्ले स्टोर में जाने के बाद दोस्तों आपने सर्च पे जाना है और सर्च पे आपने सबसे पहले जो ऐप्स करनी है डाउनलोड, वो है, उसका नाम है स्टार मेकर। स्टार मेकर आप डाउनलोड कर लेंगे दोस्तों। तो मेरा पहले से डाउनलोड हुआ है, तो आप इसको डाउनलोड करेंगे। डाउनलोड करने के बाद आपको इसको ओपन करेंगे दोस्तों। जब आप ओपन करेंगे तो इस तरह का इंटरफेस आएगा इसका। तो ये स्टार मेकर ओपन हो गई दोस्तों। तो इसका आगे आपने क्या करना है, आपने सर्च पे जाना है। सर्च पे जाएंगे तो यहाँ आपको हर तरह का सॉन्ग मिलेगा, जितने भी दुनिया के सॉन्ग है हर सॉन्ग मिलेगा। जो आप लिखेंगे वो सॉन्ग आपके पास आ जाएगा, उसका साउंड चलेगा। गाना आपने ही है, जी हाँ दोस्तों, गाना आपने ही है, लेकिन आपकी आवाज़ बहुत प्यारी निकलेगी, आपकी आवाज़ बहुत सुरीली निकलेगी, लेकिन साउंड ओरिजिनल चलेगा। जो साउंड गाने का है वो ही चलेगा, लेकिन आपने सिर्फ उस पर गाना है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ आपको सिंगर बनाया जा सकता है, आप सिंगर बनने का आपको मौका मिल सकता है। तो आपने ये देखें, मैं आप गाना लगाने जा रहा हूँ, ये मैं मशहूर गाना, जी हाँ दोस्तों, ये हर कोई इस गाने को जानता होगा। ये देखें, अब मैं यहाँ सिंगिंग पे जा रहा हूँ, आपने सिंगिंग है बिल्कुल। ये देखें, ये आ गया। आप आपने क्या करना है, जब आप स्टार्ट करेंगे तो ये गाना शुरू हो जाएगा, रिकॉर्डिंग इसकी शुरू हो जाएगी, साउंड चलेगा, लेकिन साउंड में आवाज़ नहीं होगी गाने की, वो आवाज़ आप खुद निकालेंगे। जो आपकी अपनी आवाज़ होगी वो निकालेंगे। जैसे जैसे साउंड चलता जाएगा आपको वैसे वैसे आवाज़ निकालनी पड़ेगी, तो आपकी आवाज़ बहुत प्यारी निकलेगी, तो आपका गाना बहुत प्यारा हो जाएगा। तो ये मैं आपको चेक करा देता हूँ कि कैसे स्टार्ट होता है और कैसे गाना चलता है, कैसे स्टार्ट करना पड़ेगा। ये देखें, ये मैं अब चला रहा हूँ, स्टार्ट कर रहा हूँ। तो दोस्तों, देखा आपने, ये जैसे जैसे सॉन्ग चलता जाएगा, जैसे जैसे लाल लाल पट्टी होती जाएगी, आपको गाना पड़ेगा। जैसे ही सॉन्ग में गाया जाता है उसी तरह सॉन्ग में भी गाया जाएगा। तो दोस्तों, ये आपने देख लिया कैसे है। तो ये मैं अब बैक कर रहा हूँ, इसको कैंसिल कर रहा हूँ दोस्तों। यहाँ आप सेव भी कर सकते हैं, ये आपका गाना सेव हो गया, जो आपने रिकॉर्डिंग की थी हमने, ये सेव हो गई है। इसको आप बैक ले जाना है। बैक जाने के बाद दोस्तों, मेरा अपना अकाउंट बना हुआ है, आप अपना अकाउंट भी बना सकते हैं दोस्तों। यहाँ आप अपने सब गाने रिकॉर्ड करके रख सकते हैं और अपने दोस्तों को भी भेज सकते हैं, सुन भी सकते हैं। तो ये देखें, ये दोस्तों मेरा सब सारा अकाउंट है गाने का, मेरे अपने गाने पड़े हुए हैं गाए हुए। ये देखें दोस्तों, ये मेरे सब गाने अपने पड़े हुए हैं। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो प्लीज़ अपनी राय का इज़हार कमेंट में दीजिएगा। तो आप सब लोगों को मेरी तरफ से अस्सलाम।